लो लो। नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से। जैसा कि आपको पता है कि फोन का रेट थोड़ा सा अप जरूर है, लेकिन इतना भी अप नहीं हुआ, इतना भी ज्यादा नहीं हुआ कि खरीद न सके। बहुत सारे ऑप्शन है अभी वीवो में, ओप्पो में, रियलमी में, रेडमी में, जिससे आपकी जरूरतें पूरी हो सकती हैं। बहुत सारी कंपनियां फाइनेंस के लिए आ गई हैं हमारी शॉप पे, जैसा कि बजाज हो गया, टीवीएस हो गया और चोलामंडलम हो गया, होम क्रेडिट है, डीएमआई है और पूना वाला, ऐसे सारी बहुत सारी कंपनियां जिससे आप अपने फोन को आसानी से आसान किस्तों में कम डाउन पेमेंट में खरीद सकते हैं। तो आना कहाँ है आपको, पता ही है आपको, आशीष मोबाइल वर्ल्ड, मवई चौराहा पे।